हेलो दोस्तों, मैं आपको 10,000 जीके के क्वेश्चंस तैयार करवाऊंगा जो आपको सेंट्रल गवर्नमेंट की प्रिपरेशन में बहुत ही काम में आएंगे। तो चले, हम वक्त बर्बाद नहीं करेंगे और पढ़ाई चालू कर देंगे। पहले क्वेश्चन से भी चालू करता हूँ मैं। CRY का फुल फॉर्म है चाइल्ड रिलीफ एंड यू। हाँ, एस्कॉर्बिक एसिड विटामिन सी का नाम है। लाइफ डिवाइन अरविंद घोष ने लिखा है। विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून। DNA का डबल हेलिक्स मॉडल वाटसन और क्रिक ने दिया था। महात्मा गांधी ने पहली बार चंपारण सत्याग्रह किया था। नागालैंड की स्थापना 1963 में हुई थी। स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, यह कहना था बाल गंगाधर तिलक का। यह विटामिन ए यकृत में संचित किया जा सकता है। ब्रिटिश संसद के पहले भारतीय संसदीय दादाभाई नौरोजी थे। भारत का पहला भूमिगत नाभिकीय परीक्षण यानी कि परमाणु विस्फोट भारत ने सबसे पहला 1974 में किया था, पोखरण में किया था। लाइटर में ब्यूटेन गैस भरी होती है और जो घर का सिलेंडर है उसमें ब्यूटेन गैस भरी होती है। बुद्ध साल के कुल के थे।